हेलो फ्रेंड्स, देखिए कुछ परमानेंट प्लांट्स हैं जो मैंने अपने गार्डन में लगाए हैं, इसको आप भी लगा सकते हैं। ये है अलमंडा, येलो अलमंडा, ये बेल वाली अलमंडा है, इसको भी आप लगा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। दूसरा ये डबल पीटल वाला चांदनी है, इसको भी आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं, ये भी परमानेंट प्लांट है। इसका फूल भी बहुत ही खूबसूरत होता है, हमेशा खिलता है, इसमें भी फ्लावरिंग होती है। ये एक्सोरा, ये छोटा एक्सोरा है, इसकी पंखुड़ियाँ छोटी होती हैं, हमेशा इसमें भी फ्लावरिंग होती है, ये भी परमानेंट प्लांट है। ये छोटी चांदनी है, सिंगल पंखुड़ी वाला प्लांट है, ये भी काफ़ी खूबसूरत प्लांट है, इसको भी आप अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए, ये रेड अक्लिफा हिस्पिडा है, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, इसके फ्लावर काफ़ी खूबसूरत लगते हैं, ये ऐसे इस तरह से लटकते हैं, बहुत ही सुंदर लगता है। ये देखिए, फार्स बोर्ड ऑफ पैराडाइज प्लांट है ये, इसके फ्लावर बहुत ही खूबसूरत होते हैं, इसको भी आप लगा सकते हैं। ये अर्डेनियम, अर्डेनियम तो सदाबहार होता है, इसको भी आप अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं, कई कलर में आता है। ये येलो टिकोमा है, इसको भी आप अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं, टिकोमा की बहुत सारी वैरायटी होती है। ये सावनी है, इसको भी आप लगा सकते हैं। ये पर्पल कलर का बहुत ही खूबसूरत थनबेगिया का प्लांट है, ये भी बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी एक जोरा है, बड़ा वाला, बहुत ही सुंदर लगता है, ये भी कई कलर्स में आते हैं, ये भी इसको भी आप लगा सकते हैं। स्वीट आटम प्लांट है ये, स्वीट आटम कलेमेटिस, रेनी सीजन में खिलता है, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। ये वाटर लिली है, ये भी सदाबहार प्लांट है, हमेशा खिलता है, इसमें हमेशा फ्लावरिंग होती है, इसको भी आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगता है ये। गुलाब तो हमेशा सदाबहार रहता ही है, ये देसी गुलाब है जो कि हमेशा फ्लावरिंग करता है, कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। ये नागचंपा है, बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है, इसको भी आप अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं, ये भी परमानेंट प्लांट है, बहुत ही सुंदर लगता है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मुसंडा है, मुसंडा भी कई कलर्स में होते हैं, वाइट, रेड, ये पिंक है, इसके फूल भी बहुत ही सुंदर लगता है, बहुत ही फूल इसका खूबसूरत होता है, देखने में बहुत अच्छा लगता है, इसको भी आप ग्रो कर सकते हैं। सदाबहार, सदाबहार हाइब्रिड विनका भी कई कलर्स में होते हैं, ये तो देसी है, देसी विनका तो हमेशा सदाबहार है ही है। गुड़हल कनेर को भी आप अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं, येलो कनेर है, इस तरह से आप अपने गार्डन में ये सब फ्लावरिंग प्लांट ग्रो कर सकते हैं। थैंक यू।